मीठी बोली वाली चिड़िया। एक सुंदर बगीचे में एक छोटी चिड़िया रहती थी। उसका नाम था मिठू। वह हमेशा सबको गुड मॉर्निंग, धन्यवाद और प्लीज बोलती थी। सारे जानवर उससे बहुत खुश रहते थे। एक दिन बंदर ने पूछा, तुम्हें सब इतना पसंद क्यों करते हैं? मिठू मुस्कुराई और बोली, क्योंकि मीठे बोल हर दिल को भा जाते हैं। अब सारे जानवर भी मीठा बोलने लगे और जंगल में खुशहाली छा गई। सीख: मीठे बोल सबको अच्छे लगते हैं।